क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी स्नोरिंग या खर्राटे लेने की आदत की वजह से आपकी जान भी जा सकती है। दिस इज पार्ट 3 ऑफ एक्सप्लोरिंग ह्यूमन बॉडी। यूजुअली हमें स्नोरिंग तब होती है जब हवा का फ्लो हमारे गले के टिश्यू को वाइब्रेट करते हुए गुजरता है, और ये यूजुअली तब होता है जब हमारा नीजल पैसेज या थ्रोट पार्शली ब्लॉक्ड होता है। ओबेसिटी, अल्कोहल कंजम्पशन, नीजल कंजेशन या आपका गलत तरीके से पॉस्चर में सोना, ये कुछ कारण होते हैं आपके स्नोरिंग के। अगर स्नोरिंग माइल्ड है तो कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर स्नोरिंग काफ़ी ज़्यादा सीवियर हो तो ये स्लीप एपनिया का भी इशू हो सकता है। स्लीप एपनिया एक काफ़ी सीरियस कंडीशन है जहाँ स्लीप के दौरान आपका सांस लेना टेम्पररी स्लो हो जाता है और जिससे आपको हार्ट अटैक या स्ट्रोक आ सकता है। इसलिए अगर आपका स्नोरिंग काफ़ी फ्रीक्वेंट या लाउड है तो डेफिनेटली डॉक्टर से कंसल्ट करिए।